नमस्कार, मेरा नाम है राजीव कुमार बजाज जेन आर के बी और मैं हूँ इस वक्त एडवोकेट प्रदीप नामगियार जी के साथ। प्रदीप जी नमस्कार। नमस्कार सर, नमस्कार। और हम दोनों हैं कहाँ पर? नेशन नाव पर, और नेशन नाव है हमेशा आपके साथ। आप सबको जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भवानी, जय शिवाजी, वंदे मातरम, वंदे मातरम, जय सियाराम, हर हर महादेव, हर हर महादेव, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग, शलोम, वणकम। In Chinese, ni hao, in Japanese, konnichiwa, Pradeep ji. Abari yako jambo to our viewers in East Africa, South Africa, the continent of Africa, wherever they speak Swahili. And Pradeep ji, very, very heartbreaking scenes, heart-wrenching scenes, yes, coming in from Bangladesh. Always. It's absolutely terrible. Each time there is a coup in Bangladesh, this always happens. And somehow or the other, each time there is a coup, they start attacking Hindus. I don't know why. I mean, you've got problems on both sides of the border, the West and the East. Yes. In the West, you have problems where, you know, the Hindu population have been totally decimated. From where 14, they have come to 2 or 3%. And here, Bangladesh, there's no point talking about it because, as you say, in every coup, there's a problem with Hindus. And all the Hindus have come to the borders trying to escape into India. Yes. To escape from those kind of things. Hostility is out there. And at the moment, the attempt of Sheikh Hasina to leave for London, they seem to have hit a roadblock. US is blocked. London not opened. So, she's back in Delhi. Yaad rakhe, jab Sheikh Mujibur Rahman ki hatya ki gayi thi, tab bhi शेख हसीना चार साल, पाँच साल तक, yes, साढ़े पाँच साल यहीं पर रही थी। कहाँ पे? हिंदुस्तान में और दिल्ली में। आई थिंक मे बी दे विल री ओपन अर ओल्ड हाउस, शी स्टेड एट महादेव रोड इफ आई एम नॉट मिस्टेकन, लवली बंगलो। शायद उसी बंगलो में वापस जाएंगी। दैट वॉज अ वेरी वेरी लकी बंगलो फॉर हर इन द सेंस दैट शी वॉज एबल टू गो बैक एंड टेक ओवर पावर अगेन। आई मेड अ प्रेडिक्शन यस्टरडे, आई डोंट सी दिस गवर्नमेंट लास्टिंग फॉर मोर देन 2 years. And I think this lady will be back in power. She survived for 15 years. Yes, she has. She survived for 15 years. And the founding father was assassinated in 3 years. Yes. Now, when you see what's happening to our neighboring countries, we understand how great place India is to live. Hindustan ki jaisi koi jagah nahi hai, sir. Jagah nahi hai. Hamare founding fathers hai. Mahatma Gandhi was assassinated, unfortunately. But Jawaharlal Nehru ji, independent India, 14 years he was there until he himself. Sir, the transition of power in India has always been very peaceful. Yes, sir. चुनावों के बाद जो चुनाव सरकार हार जाती है या जीत जाती है, जो भी जीतता है वो सरकार बनाता है। आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि फौज ने आकर के हस्तक्षेप कर लिया हो, कोई कू हो गया हो, कुछ हो गया। तो ये सब देख करके ऐसा लगता है कि भारत जैसी कोई जगह नहीं है, वेरी फ्रैंकली स्पीकिंग। एंड एट द मोमेंट विद अस, of course, to talk about what's been happening in Maharashtra and in India, Bharat aur Maharashtra ke baare mein baat karne ke liye is waqt do badi badi ahem shakhsiyatein hain is waqt hamare saath hain, jinab hamare bade purane mitra Lakshman Sawji saab, and of course Nizamuddin Rain saab from the Congress. Lakshman Sawji saab, har har Mahadev, namaskar. Namaskar, namaskar dono ko. Namaskar. Sawji saab, Nizamuddin saab, namaskar. नमस्कार सर, नमस्कार, नमस्कार निजाम साहब। सबसे पहले आपके पास इसलिए जा रहा हूं क्योंकि लक्ष्मण सौजी साहब रूलिंग पार्टी से, तो सबसे पहले आप निजाम साहब, राहुल गांधी जी ने 2-3 बातें कही हैं, बड़ी अहम बातें। एक तो उन्होंने कहा कि जो छोटे उद्योग हैं उनको दोबारा पुनर्जीवित करने के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं, उसका डेटा उन्होंने मांगा है, नौकरियों का डेटा उन्होंने मांगा है सरकार से, और इंडस्ट्री का डेटा मांगा है। कि भैया ये तो बताओ कि है क्या, क्योंकि क्या हुआ है। और ये लक्ष्मण सौजी साहब सुनने वाली बात है, मैं चाहूंगा पहले निजाम साहब इस पे बात करें, उसके बाद आप जवाब दें कि जो जॉब डेटा जो पहले लेबर मिनिस्ट्री से आया करता था वो पिछले 4 साल से बंद हो गया ना सर, फिर आदमी को मालूम कैसे पड़ेगा कि हम लोग कहां पर हैं। निजाम साहब पहले आप बताएं प्लीज। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि पिछले 10 वर्षों में जो डाटा था जॉब का वो तो पूरे तौर से डिस्ट्रॉय हो गया, खत्म कर दिया इन लोगों ने। जो जॉब निकलने वाली थी उसको बर्बाद करके रख दिया। तो अब नई नए बड़े उद्योगों का भी हालत वही है। आप देख रहे हैं कि जिस तरह से उद्योगपति, बड़े उद्योगपति देश छोड़कर भारत से जा रहे हैं क्योंकि उनको ना तो यहाँ कोई सुविधा है ना किसी तरह की चीजें हैं, सब काम जो है वो सिर्फ 2 परिवारों के लिए हो रहा है।
तो इससे अब ये तय हो चुका है कि अब नई सरकार जब आएगी तो उसको इस तरह की तैयारी करनी पड़ेगी। दूसरी चीज ये है कि राहुल गांधी को सारी चीजों की जानकारी इसलिए होती है क्योंकि वो जमीनी आदमी है और जमीन से जुड़े हर चीजों को जोड़कर फिर वो देखते हैं। तो इसलिए आज अगर राहुल गांधी छोटे उद्योगों की जानकारी मांग रहे हैं या छोटे उद्योगों पर वो बात कर रहे हैं तो वो जानते हैं कि यही भारत की रीढ़ की हड्डी है। अगर छोटे उद्योग अच्छे तरीके से काम नहीं करेंगे तो नए लोगों को कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी, क्योंकि जिस तरह से बड़े लोगों के लिए मोदी जी और उनकी मंडली और सरकार काम कर रही है वो तो सीधा एक तरह से छोटे लोगों को खत्म करने वाला काम हो रहा है। आज खेती की हालत आप देख ही रहे हैं, आज दूसरे छोटे उद्योग धीरे धीरे बंद हो रहे हैं क्योंकि बहुत सारी यूनिट्स लोग बंद करके बहुत सारे लोग पिछले 3-4 सालों में बड़े पैमाने पे लोग विदेश जा रहे हैं। तो इसके लिए इस तरह की तैयारी अभी से राहुल गांधी को करनी है क्योंकि राहुल गांधी ही इस देश का अकेला भविष्य है जो जमीन से जुड़े हैं, जो रियलिटी में जो दिखते हैं वो बिकते वाला माल नहीं है, वो ऐसे है कि जो सत्यता है और सच बात कहने के लिए वो जाने जाते हैं। आप उनकी इंसल्ट करिए, उनके खिलाफ झूठे मुकदमात लगाइए, उनके उनको आप जो भी पार्लियामेंट में उनके बारे में बात करिए उससे उनको कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि जो सच है वो धीरे धीरे निकलकर बाहर आ रहा है। और हालत ऐसी हो रही है कि आज बीजेपी के पास अब जवाब नहीं रह गए हैं, अब वो इस तरह की भाषा का प्रयोग करने लगे हैं जो टपोरी रास्ते में लुक्के गुंडे बात करते हैं ना, अब उस तरह की भाषा हमारे केंद्रीय गृह मंत्री महोदय अभी आए थे मुंबई और पूना और उन्होंने जिस तरह की भाषाएं इस महाराष्ट्र के बड़े नेताओं के लिए उन्होंने प्रयोग किया, तो इससे ये लगता है कि इनको अब कोई दिलचस्पी नहीं है, इनको इन्हीं सब चीजों में दिलचस्पी। मैं चाहूंगा लक्ष्मण सौजी साहब भी इसके ऊपर अपने ओपनिंग रिमार्क्स करें। लक्ष्मण सौजी साहब, एक बात तो ठीक है कि आज की तारीख में जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है सर, छोटे उद्योग जो है, उनको इस वक्त मदद की जरूरत है। मैं उम्मीद करता हूं कि सरकार उनको मदद करेगी और उनको एक बार फिर पुनर्जीवित करेगी, क्योंकि आप जो डिपेंड कर रहे हैं, सरकार जो डिपेंड कर रही है कि 500 बड़ी बड़ी कंपनी जो हैं वो 1 करोड़ जॉब दे देंगी, 1 करोड़ अप्रेंटिसशिप दे देंगी 5 साल में, सर वो मुझे लगता है कि वो जरा मुश्किल काम लगता है। लक्ष्मण सौजी साहब आप बताएं प्लीज। साहब चर्चा शुरू करते समय हमारे महाराष्ट्र में कल से 5 तारीख से कल से श्रावण मास चालू हुआ जी, हो रहा है, हो गया है, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। आज दूसरा दिन है जी, दूसरा दिन आज। एक तो इसके लिए मैं आप सबको पहले बधाई देता हूँ, थैंक यू सर। बाद में और दूसरी बात ऐसी, आज 6 अगस्त है, हमारी एक शीर्षस्थ बहुत विचारशील जो नेता थी सुषमा स्वराज जी का आज स्मृति दिन है, उनके प्रति मैं जरा हमारी भावभीनी श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूं जी। ऐसा है, हम जब राष्ट्रीय दल के विचारशील कार्यकर्ता है, राष्ट्रीय दलों की क्या हालत है, राष्ट्रीय दलों के ऊपर क्या जिम्मेदारी है, जो राष्ट्रीय दल सत्ता में है और विपक्ष में है, विपक्ष की जिम्मेदारी क्या है और सत्ताधारियों की जिम्मेदारी क्या है, इसके लिए जब हम चर्चा पर डिबेट पे लिए जब सामने आते हैं तो देश सामने रखकर चर्चा होनी चाहिए। मेरा स्वभाव कैसा है, मुझे क्या अच्छा लगता है, कोई मुझे अच्छा लगे न लगे मेरी बात होती है, लेकिन देश के लिए अच्छा क्या है, समाज के लिए अच्छा क्या है, राजनीति के लिए सही क्या है, इसके ऊपर बहस होनी चाहिए। जब दुश्वासी करने का है, मुझे ये चीज को बुरा ही कहने का है चाहे वो अच्छी हो, तो फिर उसी तरह से चर्चा जाती है। 2024 चालू है और 10 साल से हमारी सत्ता है, अमृत महोत्सव हो गया, 75 साल हो गए आजादी के बाद, उसमें 10 साल लगातार हम सत्ता में है। इससे पहले 65 साल में 5 साल अटल जी को एक टेन्योर मिला था जी, 55 साल जिन्होंने सरकार संभाला, ये देश की आज की हालत
ये सिर्फ 10 साल हमारी वजह से हुई है, जो भी है हमने इसको संवारा है। देश को जिस दिशा से ले जाना है, देश की मानसिकता क्या है, देश की जरूरतें क्या है, सिर्फ एक परिवार की सत्ता हो और यहां का जो सांस्कृतिक जड़न घड़न है उसके खिलाफ सिर्फ हम जाएंगे और भारत का, विकसित भारत का, डेवलपमेंट का बिना सोचे समझे 2004 से 14 10 साल की जो राजनीति हमारे देश में हुई, जो प्रधानमंत्री मनमोहन जी के कार्यकाल में हुआ, वो 10 साल जरा सामने लाएंगे तो हर चीज की क्या हालत थी। हर चीज के लिए लाइनें लगानी पड़ती थी, पेट्रोल पंप पर लाइनें लगाओ, गैस के लिए लाइनें लगाओ, फर्टिलाइजर के लिए लाइनें लगाओ, ये लाइन का राज था लाइनें लगाने का। ये काय की ये मोनोपोली थी हर चीज में। आम आदमी को क्या सुविधा थी रेल में, जब आम आदमी को अस्पताल में क्या सुविधा थी, जब क्या दवाओं की सुविधा थी, क्या फर्टिलाइजर के लिए जो किसानों को लाइनें क्यों लगानी पड़ती थी। ये पूरा चित्र देखने के बाद आज 10 साल के बाद हमारी भारत की इमेज विदेश में क्या थी उस समय, आज क्या है। आज हमारे प्रधानमंत्री दुनिया में कहीं भी जाते हैं तो हमारी इमेज क्या है, और सिर्फ प्रधानमंत्री नहीं, कोई भी भारतीय नागरिक कोई जब अब विदेश में जाता है तो उसकी इमेज वहां क्या हुई है, जो विदेश में आज है वो सबको पूछो, वो बताएंगे आज उनकी क्या इमेज हो गई है। यह अपने आप नहीं होता है, राजनीति चलाने के लिए जो नियत लगती है देश के लिए वो हमारे पास है। तो कहने का मतलब ये हुआ आपके मुताबिक लक्ष्मण सोजी साहब, आज की तारीख में जिस प्रकार मोदी सरकार ने काम किया है, 11वां साल चल रहा है उनका, अभी जो कुछ चल रहा है बहुत अच्छा चल रहा है, नंबर एक। नंबर दो, आपने ये कहा आज सुषमा स्वराज जी का भी दिन है, दूसरा दिन भी है श्रावण का, एक और भी है सर, एक और एनिवर्सरी भी हम लोग भूल गए। निजाम साहब आपको भी याद होनी चाहिए, 1945 में 6 अगस्त को हिरोशिमा पर आज एटम बम गिराया गया था, एनोवा गे B-17 सुपर फोर्ट्रेस बॉम्बर था, एंड दैट ड्रॉप द एटॉमिक बम ऑन हिरोशिमा, दिस इज आल्सो व्हाट हैपेंड। बट 5 अगस्त सावजी साहब बीजेपी के खास, 5 अगस्त 2019 आर्टिकल 370, 5 अगस्त 2020 निजामुद्दीन जी राम मंदिर का भूमि पूजन हुआ था, तो 5 अगस्त बीजेपी को बहुत महत्व वाले दिन है। लक्ष्मण सावजी साहब ये क्या है 5 अगस्त को लेके, और आप जो वकफ बोर्ड वाले वो भी शायद वो कल लाने वाले थे, थोड़ा चूक गए, वकफ बोर्ड का अमेंडमेंट एक्ट लाने वाले थे, शुरू होगी अभी 370 की बात कर रहे हैं, आपने कश्मीर की हालत देख ली ना पूरे मंत्री। प्रदीप जी प्रदीप जी पहले सावजी साहब को बोलिए, इसके बाद आप इनको सारी बातें झूठ बोलते हो, सावजी साहब पहले बोले तो आपके पास आ गए, मेरी बात खत्म नहीं हुई थी, मैंने आपका सम्मान किया, सुनिए मैंने आपका सम्मान किया। प्रदीप जी आप चुप रहिए, निजाम जी आप अरे आप आपका ऑफिस नहीं है, कांग्रेस कमेटी नहीं है, आप क्या बात करते, चुप रहिए, मैं मेरे पार्टी का बोलने को मेरी बात चालू थी मैंने आपका सम्मान रखने के लिए मैंने बोलने दिया सब। 5 अगस्त क्या है सर आपके लिए, इतनी सिग्निफिकेंट डेट क्यों है? आर्टिकल 370 राम जन्मभूमि भूमि पूजन। बजाज जी बोलिए, जब तीसरी बात हिरोशिमा का निकली ना, वैसा मैं 5 अगस्त की जब आप बात निकल रहे हैं, मैं आपको बता दूं सर, 5 अगस्त मेरा जन्मदिन है। क्या बात, अरे हैप्पी बर्थडे निजामुद्दीन जी, विश्व कीजिए ज्यादा देश के लिए हमारा राम साहब, विश्व कीजिए लक्ष्मण साहब जी साहब को, लक्ष्मण जी को बहुत बहुत बधाई जन्मदिन की। लेकिन हम जब देश की बात करते हैं, लेकिन तो खुद को भूल जाते हैं। लेकिन निजाम साहब आज के दिन एक ये पैदा हुए हैं, निजाम साहब एक मिनट लक्ष्मण साहब जी साहब, लक्ष्मण साहब एक बात तो सुनिए, आपसे पूछना चाह रहे हैं, तो लक्ष्मण साहब आज आप 34 बरस के हो गए, 34 इज दैट करेक्ट?
लक्ष्मण साहू जी सर, आज आपकी उम्र 34 बरस की हो गई, 34। नहीं, आपकी उम्र 34 बरस की है ना, 34 साल की हो गए आप। हम डिबेट के लिए कुछ भी कह सकते हैं, मेरी उम्र आज 64 हो गई। ये देखो तो राम मंदिर, राम मंदिर भूमि पूजन, आपका बर्थडे और आर्टिकल 370। 1971 जब कांग्रेस की निशानी बैलजोड़ी थी ना, जब से मैं कांग्रेस को देख रहा हूँ, कांग्रेस का कोई वक्ता, कोई प्रवक्ता, कोई अधिवक्ता कोई भी होगा ना, थोड़ी जान लो कांग्रेस को। जो देश के हालत बनाए है ना, उसके लिए जिम्मेदार कांग्रेस है। आज राहुल गांधी कुछ भी बोलने दो, लेकिन आज 10 साल में देश को जो ऊंचाई पर हमारे सरकार ने लेके गए हैं, जो अटल जी ने शासन किया था, ये देश के मट्टी के साथ ईमानदार रहे हैं। हम विदेश में जाकर भारत का कभी, हिंदुस्तान का कभी बदनामी नहीं किया है। हिंदुस्तान के बदनामी के लिए कभी हमको प्रेस लंदन में जाकर लेना नहीं पड़ा है। हमने चाइना में जाकर सरकार के खिलाफ कोई एक्टिविटी नहीं की है। हमने कोई एमओयू नहीं बनाया है। और इस देश में झगड़े लगाने का काम सिर्फ कांग्रेस ने किया, देश तोड़ने। आज भी कांग्रेस देश का विभाजन के ख्वाब में डूबी हुई है। राइट, सो लक्ष्मण साहू जी साहब, बिफोर दिस गोज एनी फर्दर, ये इसके पहले के आगे जाए, लेट अस गेट निजाम साहब इन। निजाम साहब, आपके ऊपर आरोप है कि आप देश के बाहर जाकर के भारत की तौहीन करते हैं, आप भारत को डिवाइड कर रहे हैं। निजाम साहब बताइए, करता हूं लक्ष्मण साहब जी को, अगर मालूम नहीं है तो जाके अपनी वेबसाइट पे देख लें कि भारत के प्रधानमंत्री विदेश गए थे, उन्होंने कहा कि मैं भारत में पैदा हुआ, मुझे शर्म आता है। ये जुमला जो है किसी कांग्रेस ने कहा, ये नरेंद्र दामोदर दास मोदी ने कहा। चुप रहिए, आप पहले सुना करिए, आप सुना करिए, चुप रहिए। लक्ष्मण साहू जी साहब, इनको बोलने दो दीजिए। आपने पंडित नेहरू का इतिहास पढ़ा है, ये इतिहास नेहरू का है। लेकिन साहब जी साहब, आप उनको बोलने दो दीजिए। क्या नरेंद्र दास दामोदर दास मोदी ने कहा, आप देख लीजिए। ये वजह साहब, इनको दिखाइए इतिहास है। ये जुमला जो है, बाहर जाकर बदनाम करना, कहा कि मैं भारत में पैदा हुआ, मुझे। लेकिन लक्ष्मण साहू जी साहब, ये कांग्रेस की राजनीति है। लेकिन लक्ष्मण साहू जी साहब, जाकर भीख मांगते हैं आप, पाकिस्तान में जाकर भीख मांगते हैं आप, जब सुनने की ताकत रखिए। लक्ष्मण साहू जी साहब, हमको मोदी, आप निजाम साहब को सुनिए तो सही, एक मिनट आप निजाम साहब को सुनिए तो सही। आपने उनको रिक्वेस्ट किया, लक्ष्मण साहू जी साहब आपने निजाम जी को बोला कि मुझे बोलने दीजिए, उन्होंने आपको बोलने दिया, आप उनको बोलने दीजिए ना। लेकर आपने चुनाव लड़ा, जॉर्ज सोरोस का पैसा लेकर चुनाव लड़ते हो खा रहे थे आप, ये काम आप लोगों का है। आप लोग जॉर्ज सोरोस का पैसा लेकर चुनाव लड़े हैं, कांग्रेस दिखाई है, दिखाई कांग्रेस। आप जैसे झूठे बेईमान मक्कार जो इस देश को तबाह कर रहे हैं, ऐसे लोगों का काम है। आज खुद झूठ बोलने का, मोदी को हराने का, ये तुम्हारे बस की बात नहीं है। अभी ये विदेशी बात नहीं है, अभी ये तुम्हारी बात छोड़ दो, तुम्हारी बात छोड़ दो, तुम्हारे बात सदन की बस की बात नहीं है, क्योंकि झूठ के अलावा तुम्हारे पास कुछ नहीं है। अगर तुम बात सुन नहीं सकते हो तो इससे अलग क्या बात कर सकते। जमानत पे बाहर है आप लोग, जमानत पे बाहर है आपके नेता लोग। कांग्रेस ने तुमको पैदा किया, कांग्रेस ने तुमको पाल पोस के बड़ा किया, विधायक बनाया क्या? साहब और फौजी साहब, लक्ष्मण फौजी साहब और निजाम साहब, जेंटलमैन जस्टिस, झूठ का पुलिंदा लेके घूमते रहे जमानत पे। अरे टाइम आउट सर, टाइम आउट, टाइम आउट, टाइम आउट, बोथ ऑफ यू, बोथ ऑफ यू जेंटलमैन, लक्ष्मण फौजी साहब, दिस इज बीइंग अनफेयर, दिस इज बीइंग अनफेयर सर। सर सर, दिस इज अनफेयर। वन मिनट। जब आपने कहा, लक्ष्मण साहू जी साहब, जब आपने कहा कि कांग्रेस बाहर जाकर के देश की तौहीन करती है, तो कांग्रेस को जवाब देने का मौका तो दीजिए। उन्होंने वही बोला ना, जो आदरणीय सम्मान्य नरेंद्र मोदी जी ने कहा था बाहर, अपनी विदेश में सभा में कहा, सबके सामने बोला कि हर एक को यह लगता कि यार मेरा भारत में जन्म क्यों हुआ, ऐसा बोला उन्होंने। ऐसी बात तो नहीं, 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 लेकिन वो किसी आधार पर सर, वो आप बाद में बोलिए। एक मिनट, सर मैं आपको, सर आपका शो है, कितनी बार आप शो में आ चुके हैं, हमारे पास बहुत टाइम है। निजाम साहब जब बोल लेंगे उसके बाद आप आराम से बोलिए, टेंशन क्या है। लेकिन निजाम साहब, मेरा सवाल यह था
कि जहां तक जॉब्स का सवाल है, नौकरियों का सवाल है, इस वक्त फ्लड रिलीफ का सवाल है, इस वक्त सर पैसे नहीं है लोगों के पास, इस वक्त प्राइस राइज का सवाल है, उस पे क्या निजाम साहब, उस पे बताइए प्लीज। अब निजाम साहब को बोलने दे, आगे मिनट के लिए बोलिए। अभी आपको याद होगा 15 दिन पहले बजाज साहब, 15 दिन पहले आपको याद होगा एयरपोर्ट पर 1700-1700 नौकरियां निकली थी, 1600-1700 नौकरियों के लिए कई हजार लोग एयरपोर्ट पर पूरा जाम करके इंटरव्यू देने आए थे। यानी पीयून की नौकरी के लिए पीएचडी किए हुए लोग लाइन पर खड़े हैं। ये बेकारी का ये हाल है कि इनके पास कोई रोड मैप नहीं है। अगर 5000 वैकेंसी है तो 500,000 लोग और इनको जो है इनसे नौकरी मांगने को तैयार हैं। ये बेशरम लोग हैं, झूठ बोलने के अलावा कुछ नहीं कर सकते। अरे डाटा लेके बैठिए कि ये देखिए हमारे पास 10,000 नौकरी रेडी है, आप लोगों को लगाइए। आपके पास काम धंधा है नहीं, लोगों को आप जो है कांवड़ ढोने में लगाइए, क्योंकि जाकर वो गरीब का बच्चा मारा जाए। आप लोगों को हिंदू मुस्लिम में भटकाइए। राम मंदिर की बात कर रहे थे, बह गया पूरा राम मंदिर का पूरा रोड से लेके सारा कुछ। कश्मीर की आप बात कर रहे थे, 370 हटा दिया, सारा आतंकवाद खत्म हो गया, सारा आतंकवाद आपको घुसेड़ दिया रास्ते में। आज दर्जनों हमारे सिपाही मारे जा चुके हैं। बीजेपी का स्टैंड है कि नेहरू जी ने आर्टिकल 370 इंपोर्ट किया था और मोदी जी ने मुक्ति दिलाया है इस देश को, मुक्ति। अभी नेहरू का विषय आप बाद में रखिए, लाया नेहरू जी ने और मोदी जी ने, वो बोल रहा हूँ बीजेपी का। अब सब नेहरू आके जवाब दे रहे हैं आज क्या आप नेहरू ने, क्योंकि आज आप जो है जब आदमी कुछ नहीं कर पाता, नाचने नहीं आता उसको, तो बोलता है कि आंगन टेढ़ा है। आज तुम सम्मे हो, पांच अगस्त मुक्ति मिला। अरे 70 साल हो गया नेहरू को जाकर, तुमको 10 साल में हुकूमत मिली, 10 साल में तुम रोटी रोजी नहीं अरेंजमेंट कर सके। अभी आप बात कर रहे किसानों की, सब दुगना कर रहे। अभी 6 महीने के अंदर 1670 किसान आत्महत्या कर रहा है, इससे ज्यादा बेशर्मी की बात क्या होगी। सो निजाम साहब, जिस कश्मीर की बात कर रहे हो, लक्ष्मण सोजी साहब, जिस कश्मीर की बात कर रहे हो, 370 हटाने के बाद लगातार कश्मीर में, जम्मू में लगातार आतंकवादी घटनाएं हो रही है। अभी दोबारा शुरू हुए हैं, गृह मंत्री को इस्तीफा देना चाहिए, मुकदमा दर्ज करो गृह मंत्री को, उसको जेल भेजो। लक्ष्मण सोजी साहब एक मिनट, एक मिनट, आज बजट के आप बजट आया, लक्ष्मण सोजी साहब, निजाम साहब, लेट्स हियर लक्ष्मण सोजी साहब, लक्ष्मण सोजी साहब अब आप बोले प्लीज, गो अहेड। क्योंकि अब बोलिए सर, निजामुद्दीन, ये जो साहब बात करते हैं ना, इनके पास विकास का कोई मुद्दा नहीं है, इनके पीछे कोई देश निष्ठा नहीं है। इनको सिर्फ जो कांग्रेस का वो कुछ पेमेंट लेते होंगे मुझे मालूम नहीं है, लेकिन विकास की कोई भी बात नहीं करनी उनको। विकास के मुद्दों पर बात करो, एक एक मुद्दा लेके, जो 10 साल में भारत की ऊंचाई उड़ी है ना, वो इन्होंने पूरा बर्बाद करके रख दिया था भारत को। 370 की बात निकाल दो हमेशा, क्या 370 की बात में रखा है आपके? देश से तोड़ने की साजिश थी तुम्हारी सिर्फ। कश्मीर भारत का अविभाज्य अंग है, कश्मीर भारत का है, ये बोलने के लिए तुमको शर्म आती थी? कश्मीर क्या तुम्हारी बाप की जागीर है? कश्मीर भारत का है, भारत का रहेगा, भारत का रहेगा। प्रसाद मुखर्जी वो कांग्रेस के मंत्रिमंडल में ही थे, वो तुम्हारा बाप में मत बोलो, बाप का राज था, में मत बोलो, बीच में मत बोलो, मेरे बाप से, तुम्हारे बाप से मेरे बाप कमजोर नहीं थे, बीच में मत बोलो, जैसे घटिया लोगों के कई बाप होंगे, अब तो एक ही बाप है। मत बोलो अभी, बीच में मत बोलो, बीच में मत बोलो, बीच में मत बोलो मेरी बात करते हुए, जरा बोलिए बोलिए बोलिए, हालत रखो, बोलिए। झूठ पे झूठ बोलने का, झूठ पे झूठ बोलने का, अरे बर्बाद करके रख दिया भारत को तुमने। देश का विभाजन चाहते हैं आज भी आप लोग, क्या राहुल गांधी के वायनाड का खासदार था, सांसद था राहुल गांधी, क्या क्या 5 साल में उधर। अभी जो भूस्खलन के मुद्दे आ रहे हैं, जबकि सरकार ने, जबकि मंत्रियों ने, राज्य सरकार ने संसद में बोलने के बाद जिसने मुद्दा उठाया उसको कांग्रेस से हटा के उसको टिकट दे दिया आप लोगों ने। आप बात करते हो राजनीति की, आप लोकशाही की बात करते हो। जो जो आदमी वहां कोई भी संसद में आदमी इनके खिलाफ बोलेगा वो देश का उनका दुश्मन हो जाता है, चाहे देश की हित के बात में क्यों ना करे। हम नेहरू जी के जमाने से आज तक वही हुआ, आज तुम्हारे जमाने में वही चालू है।
देश की विभाजन के अलावा तुम्हारा कोई एजेंडा नहीं है, सिर्फ हिंदू और मुस्लिम का ट्रेड बढ़ाने का और देश का अपनी रोटियां सेक लेने की, इसके अलावा कांग्रेस का कोई एजेंडा नहीं है। जहां तुम्हारी सरकार है, क्या चल रहा है कर्नाटक में? कर्नाटक में आर्थिक दुर्बल के साथ न्याय हो रहा है, जो मुस्लिम आर्थिक दुर्बल है उसको तुम अलग न्याय देंगे, जो हिंदू आर्थिक दुर्बल है उसको तुम योजना का लाभ नहीं देंगे। हमने ऐसा नहीं किया, 55 करोड़ लोगों का खाता खोला, लेकिन हमने ऐसा नहीं बोला कि मुस्लिम का खाता मत खोलो, क्रिश्चियन का खाता मत खोलो। अरे बैंक पे खाता खोलने की तुम्हारी अवकाश नहीं थी, क्या बात करते हो? सिर्फ लूटना लूटना लूटना, देश की करेंसी डुप्लीकेट प्रिंटिंग करके तुम लोग सरकार चलाते, तुमको शर्म आनी चाहिए। देश के लिए किया क्या है कांग्रेस ने? देश की बर्बादी कर ले, क्या दो उद्योगपतियों का नाम हम लेते हैं, क्या 10 साल में उद्योगपति हो गए हो? हमारे 10 साल के उद्योगपति हो गए, आपसे पहले उद्योगपति कौन थे? आप झूठ पे झूठ बोलने का, झूठ पे एक तो उनका पैसा खाया, उनको बर्बाद करके रख दिया, देश को बर्बाद, एक तो कमीशन खाने पे तुम्हारी पूरी औकात, तुम्हारी पूरी जिंदगी गई, और तुम लोग बात करते हो सब नोटें जहां मिलती है ना, सब सांसद लोगों के घर में इतना चलन कहां से आया, इतना कहां से आया बात? इतने करोड़ों लोगों का जो जो नोटें मिल रही है वो कहां से आ रही है आपके? क्या नेशनल हेरल्ड का मामला क्या है? समझते नहीं लोगों को? एक देश के हित में एक भी काम कांग्रेस नहीं करती आज, आज सिर्फ देश के बर्बादी के लिए कोई काम कर रहा है तो कांग्रेस पार्टी कर रही है। जहां जहां जो जो प्रांत में जाते हैं वहां के अस्मिता के जो मुद्दे हैं उनके खिलाफ उधर लोगों को भड़काओ, यही करते हैं। लेकिन हमको दो बार नहीं, तीसरी बार जब सत्ता दी है जनता ने, ये कांग्रेस हमारे कुछ तकनीकी अलग चीजों से तुमको 5-50 सीटें ज्यादा मिल गई, आप लोग कुछ भी बातें कर रहे हो, लेकिन तुमको जनता ने पहचाना है। तीसरी बार डंके की चोट पर हमको सत्ता मिली है और मोदी जी प्रधानमंत्री हुई है, राइट? अब आप बताएं, 11 साल के देश के राजनीति में मोदी जी पर कोई दाग नहीं गया। लेट्स होप का मोदी 3.0 विल बी मच बेटर। जितना हो जी जी सौजी साहब, नाउ लेट दिगंत साहब स्पीक। जितना इंडस्ट्रियलाइजेशन, जितना औद्योगिकरण हुआ, जितना औद्योगिकरण हुआ, हर एक वर्कर के लिए जो भी सुविधा हुई, एक स्टार्टअप का प्रोग्राम होने दो, स्टैंडअप होने दो, उद्योगपतियों को अच्छा वातावरण बनाने के लिए हमने जो प्रयास किए हैं, इनके पूरे 50 साल के कांग्रेस के जिंदगी। मोदी साहब का रिपोर्ट कार्ड पढ़ देता हूं निजामुद्दीन जी के लिए। निजामुद्दीन सुनिए, पीएम किसान सम्मान, आवास योजना 4 करोड़, आयुष्मान 12 करोड़, उज्ज्वला 11 करोड़, नल से जल 15 करोड़, शौचालय 12 करोड़, स्वच्छ भारत 80 करोड़, लोगों को फ्री राशन। ये छोटा सा रिकॉर्ड है जो साउदी साहब सुनाना चाहते थे। अब बोलिए निजामुद्दीन जी। अभी आप अभी सुन रहे थे, बहुत अच्छे से आपने देखा कि पिछले 3 सालों में कितने इंडस्ट्रीज इस देश से भारत छोड़कर गए। आप इनको दिखाइए, 15 लाख। चुप रहो आप, अरे जरा पढ़ो, जरा स्टडी करो, स्टडी कुछ 15 लाख छोड़ के गए सिटीजनशिप। बोलिए बोलिए निजामुद्दीन जी, सही बोल रहे हो आप, 15 लाख 10 साल, 10 साल में 15 लाख छोड़ के गए सिटीजनशिप। थोड़ा स्टडी करो जी, निजाम साहब बोलिए, बाहर देखो क्या चल रहा है जी। निजाम साहब बोलिए, क्या चल रहा है हमको अच्छे से बताएं। आप चुप रहो, जब बात कर रहे थे आप चुप कर रहे। सिर्फ राहुल गांधी की, तुमको सिर्फ कांग्रेस की चमचीगिरी करने की है। अभी राहुल गांधी के धूल के बाप के बराबर आपका बाप भी नहीं है। अभी मोदी जैसा घटिया आदमी अभी भी प्रधानमंत्री बने, प्रधानमंत्री हो, लेकिन वो राहुल गांधी के धूल के बराबर भी नहीं है। के साथ आपका एमओयू क्या है? जो आदमी अपना परिवार नहीं संभाल सकता, जो आदमी अपने बच्चे नहीं संभाल सकता, वो देश को कैसे संभाल सकता है? राहुल गांधी, सोनिया गांधी का चाइना के साथ क्या एमओयू किया है? वो पहले जाओ बाहर। वो अगर तुम्हारे है कि चाइना आज तुम्हारे देश में घुस गया है। अरे चाइना जो है बाकी में घुसा हुआ है, पूरी दुनिया चाइना की गूगल मैप देता है। कांग्रेस ने झूठ पे झूठ, प्रधानमंत्री बोलते हैं झूठ पे झूठ, आपको सिखा दिया है। आपको झूठ बोलने का है तो आप झूठ के चैनल पर बहस करो, मुझे बहस नहीं करनी आपसे। ये झूठा आदमी जो सुन नहीं सकता वो क्या बहस करेगा? आप चाइना की बात करते हो, चाइना किसके दौर का है अंदर? और बलवंत घाटी में चाइना कैसे घुसा? देश बेचने के लिए कांग्रेस जिंदा है। अभी सिर्फ देश का विभाजन करना, देश बेचना, इसके अलावा अपना कोई बिजनेस नहीं। ये काम तुम्हारे दलालों ने किया। तब भी तुम अंग्रेजों के दलाल थे, तब भी अंग्रेजों का दलाल था, तब क्या
अगर नेहरू जी इंडियन एक्सप्रेस तो प्रधानमंत्री वल्लभ इंडियन एक्सप्रेस हैड फाइल्ड एन आरटीआई विद द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स मोदी जैसे कईयों को कई जन्म जन्म पढ़ेंगे आप सीख लेंगे तो बहस करना नहीं है। अरे निलाम साहब और लक्ष्मण सौजी साहब सुनने वाली बात है। लक्ष्मण सौजी साहब वेरी इंपॉर्टेंट, द इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर हैड फाइल्ड द राइट टू इंफॉर्मेशन एप्लीकेशन विद द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स। दलाल थे सर, पूरी बात तो सुनिए। अरे निलाम साहब पूरी बात सुनिए, एक मिनट दिस इज व्हाट दिस इज एब्सोल्युटली यूज़लेस। अरे ये यूज़लेस बात कर रहे हैं आप सर। 16 लाख लोगों ने अपना हिंदुस्तानी पासपोर्ट छोड़ दिया है पिछले 10 बरस में। ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स कहती है, निजामुद्दीन रहीम साहब 16 लाख लोगों ने हिंदुस्तानी पासपोर्ट अपना त्याग दिया है 10 साल में। 107वां नंबर है भारत का, ये 10 सालों में हुआ है जी, हुआ है। 23 साल अपोजिशन की सरकार थी, आप कांग्रेस पे आरोप लगाने पहले सीखो, आपके मुंह में पानी कूदने का काम किया मोदी जी ने। जब तो यमू क्या है वो बताओ, चाइना के साथ एमओयू क्या किया है ये दुनिया को पहले बताओ। कोई एमओयू नहीं है चाइना के साथ, आज चाइना घुस गया आपके बॉर्डर में, मार रहा है आपको, गांव के गांव बसा दिए पूरा देश। गूगल पे क्यों जाते हो, गूगल पे दिखाओ कि चाइना अंदर क्यों जाते हो, तुमको किसने हाथ दिया चाइना के सरदार है। और ऐसे गलत लोगों को आप डिबेट में मत लाओ, उन्हें लाओ जो सुन सके, जिनको नॉलेज हो। अरे जी, अरे जब अटल बिहारी वाजपेयी ने सरकार टेक ओवर किया, एक एम्स था, एक ही एम्स था, भारत का विभाजन। अटल बिहारी वाजपेयी ने 6 एम्स बनाया, आज बीजेपी का कहना है कि मोदी साहब ने 22 एम्स बनाया, उसमें 18 ऑपरेशनल है, एक अंडर कंस्ट्रक्शन है। आयुष्मान भारत में 12 करोड़ फैमिलीज, 55 करोड़ पीपल आयुष्मान भारत, 5 लाख मेडिकल फ्री, इनको कुछ मालूम नहीं। 1.73 आयुष्मान मंदिर बनाया, 1.73 लाख आयुष्मान मंदिर बनाया। हेल्थ केयर में कांग्रेस का बजट 33,000 करोड़ था, बीजेपी का 90,000 करोड़ है। आंकड़ा है बीजेपी वालों का। निजामुद्दीन जी, इस देश की आबादी नामबियार जी कितनी है, इस देश की आबादी कितनी है, 140 करोड़ और 150 करोड़ बजट साहब बोलेंगे। 150 करोड़ आबादी में 5 करोड़ लोगों का बनाया, बाकी कहां गए, झुंझुना घुमा रहे, बाकी लोगों के लिए कहां है। तुमने बर्बाद करके रख दिया हमको, लाइन अरे हमने बर्बाद करके नहीं, हमने इतना बनाया बर्बाद करके रख दिया भारत को, हमने इतना बनाया उसको बेच के खा रहे हो निकम्मे लोग, तुमने कुछ नहीं बनाया। मींस करप्शन, इस देश में कांग्रेस ने जो बनाया उसी को बेच के खा रहे हो। आज जितनी चीजें बेच रहे हो वो कौन दिया तुमको, आरएसएस अपने माँ के गोद से लाई थी दहेज में। अरे तुमने क्या कांग्रेस ने बनाया, नेहरू ने बनाया, राजीव गांधी ने बनाया, नरसिम्हा राव ने बनाया, कांग्रेस का देन नहीं है ये, आके निकम्मी औलादें बेच रही है। कांग्रेस ने कुछ नहीं दिया, कांग्रेस ने सिर्फ बर्बाद किया, कांग्रेस ने सिर्फ अपमान किया, कांग्रेस ने सिर्फ भारतीयत्व का अपमान किया, हमेशा भारतीयत्व का सम्मान कांग्रेस ने कभी नहीं किया। अगर सम्मान नहीं किया तो नेहरू का हमेशा अपमान किया, देश में गांधी का नाम लेना नहीं पड़ता। आज देश के विदेश में जब प्रधानमंत्री जाते हैं तो पहले दुनिया को पहले जो है महात्मा गांधी का नाम लेते हैं। गांधी आपका नाम नहीं, भारत में एक नेता गांधी आपका नाम नहीं है हमेशा। अरे नाम बदल कर, नाम का नीलाम करके नाम बदल कर आप दुनिया के सामने आए, झूठ पे झूठ कितना दिन बोलेंगे। क्या गांधी का घराना है आपका, राहुल का गांधी का घराना है, कहां से आया गांधी नाम, गांधी नाम क्यों लेना पड़ा आपको, क्या बात करते, कितने दिन झूठ पे झूठ बोलेंगे, गांधी नाम आप लाने की जरूरत क्या पड़ी था। आज वही गांधी है राहुल गांधी, राजीव गांधी, जिनके बनाए दादों की प्रॉपर्टी को आप बेच के आयश कर रहे हो, और सारे बेईमानों को अपनी पार्टी में शामिल करके कांग्रेस वालों को बेईमानों के सरदार बन गए। गांधी का नाम लेकर जीना पड़ रहा है, एक देश
एक देश एक दो मिशन दो प्रधान दो विधान नहीं चलेगा। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी, उन बीजेपी का कहना है, नेहरू जी ने हमको एक कलंक में सौंप दिया और एक कलंक को मिटा दिया मोदी साहब ने। निजामुद्दीन जी, इनको मंजूर नहीं है वो कलंक था करके, इनको कुछ पड़ी नहीं है। एक देश में दो विधान दो प्रधान दो निशान नहीं चलेंगे ये कहना पड़ा। पंडित नेहरू ने सुनो, बराबर है, कश्मीर तुमको तोड़ने का था भारत से, मुखर्जी चुनाव हारने के बाद भी नेहरू ने उनको अपने मंत्रिमंडल में शामिल किया और कश्मीर के मामले का मंत्री बनाया। आप जाके पढ़ो कि कांग्रेस ने तुमको अभयदान दिया, नहीं तो तब भी जेल में आज भी रहेंगे। सरकार सरकार जनमत से नहीं आई थी, तुमको श्यामा प्रसाद जनमत से नहीं आई थी, वोटिंग नहीं हुआ था, कांग्रेस ने बनाया। जनता का वोटिंग करके प्रधानमंत्री नेहरू नहीं बने थे। नेहरू जी जनता का वोट हासिल करके प्रधानमंत्री नहीं बने थे। ध्यान रखो, तुम्हारे नेहरू ने अपने मंत्रिमंडल में श्यामा प्रसाद मुखर्जी को शामिल किया, मालूम पड़ेगा। ये डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर नेहरू जी मंत्रिमंडल छोड़ के बाहर क्यों आए मालूम है आपको? किस लिए आना पड़ा उनको बाहर गवर्नमेंट छोड़ के? पहले 5 साल में जो विश्वास जताया था, विश्वास के पात्र नहीं रहे नेहरू जी, इसलिए प्रधानमंत्री उसके मंत्रिमंडल से बाहर आना पड़ा। अरे नेहरू जी का आप पढ़ो पहले, जब नेहरू जी साहब अभी नेहरू जी हैं क्या, जान लेंगे तो एक नया सदी पैदा करेंगे। ये जो जैसे मूर्ख आज जैसे सर, अभी तो मोदी जी की सरकार है सर, अभी तो मोदी जी की सरकार है, आप क्या बात करेंगे? नेहरू पूरे दुनिया का हीरो है, इंटरनेशनल सरकार ने नेहरू हमारी सरकार का हमारी सरकार ने भारत का जरूरी ऊंचा किया है। आप मूर्ख है, हमारी सरकार जो सर नेहरू जी को बहुत ही ज्यादा रिजाइन कर दे, पढ़ना पड़ता है उसके लिए क्वालिफिकेशन लगते हैं। अरे निजाम साहब, आप नेहरू जी से आप इस्तीफा ले लीजिए ना, आप नेहरू जी को वापस बुलाइए और उनको बोलिए कि सर आप वापस आ जाइए, प्लीज अपना इस्तीफा दे दीजिए। ठीक है सर, अब अभी की बात करें, आज की बात करें सर। सर आज बांग्लादेश में बहुत बड़ी समस्या है, कांग्रेस का जो पाप है, कांग्रेस का जो विभाजन का पाप, इनके दिल में जो खोट है, उनके लिए पहले इनको एक्सपोज करना पड़ेगा। ये देश के विभाजन के तुले हुए है, क्या बात कुछ नहीं है सर। कांग्रेस ने तो एजेंडा चाहिए सर, कांग्रेस ने तो एक नया स्टेट आज किया, 21वां स्टेट के नेताओं ने, सिक्किम भारत का नेता के बाद कांग्रेस हमारे देश आजाद हुआ, 10 साल में आप जैसे दलाल, आप जैसे दलाल माफी पीते, हमारे 10 साल में जितनी सुविधा हुई है माफी मांग रहे थे, 55 साल में नहीं किया। आजादी की बात करते लोगों का, आपके बाप दादा अंग्रेजों के दलाल थे, लोगों के लिए आजादी की लड़ाई में लड़ने गए। अगर अंग्रेज के दलाल कांग्रेस वाले थे, हम नहीं थे। आप कौन सी लड़ाई में अंग्रेजों के दलालों से तुमको पहले सरकार बनाने को आई? एक नेता का नाम बताओ ना, अंग्रेज की दलाली अपने खानदान से किसी एक नेता का नाम, चाइना के दलाल हो कि आपके खानदान के दलाल हो, आदमी देश के लिए लड़ने गया। आज आप चाइना के दलाल हो, पहले मान लो। अरे दलाल आज आप चाइना के दलाल हो, आगे भी रहोगे। आज आप चाइना के दलाल हो, प्रधानमंत्री की गलत नीति, चाइना की दलाली, पाकिस्तान की दलाली, विदेश की दलाली करनी है और यहाँ चुनाव लड़कर आपको चुनकर आना है। आपको गवर्नमेंट कभी नहीं होने वाली, आपको सरकार चलाने का अवसर अभी नहीं मिलेगा। राहुल गांधी जी ने कहा कि एक चक्रव्यूह है, एक चक्रव्यूह है और एक चक्रव्यूह के बीच में छह लोग में से नरेंद्र मोदी जी, अमित शाह, अजीत डोवल, मोहन भागवत जी, अडानी, अंबानी, तो उन्होंने कहा 6 लोग चक्रव्यूह को संभाल रहे। इस चक्रव्यूह में पेपर लीक आ गए, अग्निवीर आ गए, अडानी अंबानी, जो प्रकार से अडानी मोनोपोली ऑफ अडानी अंबानी, सावी साहब ये चक्रव्यूह का चक्कर क्या है? सावी साहब, सब सब बात ऐसी है, जब हम विकास की राजनीति कर रहे हैं तो इनको विकास में आड़सर डालने का है। ये विकास के लिए कोई इनकी हेल्प नहीं है। जब हमारे विपक्षी दल में जब नेता अटल जी थे, तो उस समय जब नरसिंहराव प्रधानमंत्री थे, तो अटल जी विपक्ष के नाते जो देश की जिम्मेदारी है वो संभाल कर विपक्ष में थे। आज विपक्ष की क्या हालत है? संसद में विकास की धारा में कौन सा विपक्ष हेल्प कर रहा है? क्या भारत में विकास के काम नहीं हुए हैं? भारत में जो विकास हो रहा है उसके साथ विपक्ष है क्या? आज उसका स्टडी करने के लिए समय है क्या इनके पास? आज कोई भी देखो, किधर भी प्रवास करने के लिए भारत में जो घूमता है
उनके आज रास्ते की हालत क्या है, रेलवे की हालत क्या है, एयरपोर्ट की हालत क्या है, ये क्या। दूसरी बात ऐसे जो हमारी शहादत पे जब सैनिक जाते हैं उनके पास इनको प्रूफ मांगने को लगता है, प्रूफ चाहिए इनको, इनको देश की सम्मान करने का विपक्ष को मालूम नहीं है, सिर्फ देश का अपमान, देश की अस्मिता के साथ खिलवाड़, देश में विभाजन कैसा किया जाए, धर्मों में कैसे बांट दिया जाए, ये कांग्रेस का पूरा एजेंडा है। क्या चुनाव में क्या मुद्दे लेकर गई थी कांग्रेस, विकास का कोई मुद्दा था आपके पास? विकास का कोई मुद्दा नहीं था आपके पास, फिर भी जनता ने इतने झूठे प्रचार को सहयोग नहीं दिया और हमको तीसरी बार सत्ता दिया है। हम विकास की राजनीति करने वाले लोग हैं। जहां जहां आपकी सरकार है, आप सरकार कैसे चला रहे हैं, धर्म के आधार पर आपकी सरकार चलती है? हमने कोई धर्म के आधार पर, हमको धर्म के लिए बदनाम किया गया। अटल जी प्रधानमंत्री थे साहब, अब्दुल कलाम आजाद राष्ट्रपति बने थे, आज मोदी जी प्रधानमंत्री है, रामनाथ कोविंद जी राष्ट्रपति बने हैं, आज हमारे मोदी जी प्रधानमंत्री है तो द्रौपदी मुर्मू जी राष्ट्रपति बनी है, ये ध्यान रखो। हमको बदनाम किया जाता है धर्म के आधार पर? तो निजाम साहब, क्या आप धर्म की राजनीति करते हैं? निजाम साहब, क्या आप हिंदू मुसलमान को लड़वाते हैं? बोलिए। अभी कह रहे हैं कि मुर्मू जी को राष्ट्रपति इन्होंने बनाया, धर्म का काम नहीं करते। जब जब इन्होंने राम मंदिर का उद्घाटन किया किसको बुलाया, क्यों नहीं भारत के राष्ट्रपति को बुलाया? राम काल्पनिक है, राम काल्पनिक। आप कितने वकील लेके कोर्ट में खड़े थे, शर्माने चाहिए तुमको राम मंदिर के बारे में, शर्माने चाहिए थोड़ी बहुत। राम मंदिर के साथ है क्या आप? राम मंदिर के साथ है क्या आप? राम मंदिर के साथ है? आप राम मंदिर के साथ नहीं हो? राम मंदिर के साथ आप नहीं हो? आप राम मंदिर के खिलाफ हो? राम मंदिर को आपने विरोध किया है? राम मंदिर को आपने विरोध किया है? राम मंदिर की बात आपको किसने हाथ दिया? अरे आपने आपने किसको हाथ दिया? राम मंदिर राम काल्पनिक है। पच्चीस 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 वकील खड़े करते हो कोर्ट में, कोर्ट में राम मंदिर के खिलाफ, राम मंदिर के खिलाफ कोर्ट में वकील खड़े करते हो? आपको हक किसने दिया? आप राम मंदिर के साथ है पहले मान लो, चुनाव के लिए, चुनाव के लिए सिर्फ जनों पहले का, चुनाव के लिए भस्म लगाने का, चुनाव के लिए गंध लगाने का, चुनाव के लिए किला लगाने का, अरे वोट राम मंदिर को खिलाफ आप राम मंदिर के बाजू तो लक्ष्मण सौजी साहब, लक्ष्मण सौजी साहब विरोध क्यों? लक्ष्मण सौजी साहब, ये बात तो ठीक है, कितने वकील खड़े किए थे सर, ये बात तो ठीक है कि राम मंदिर आदरणीय सम्मानीय मोदी जी के कार्यकाल में बना, लेकिन फिर भी भारतीय जनता पार्टी अयोध्या हार कैसे गई? अरे एक मिनट निजाम साहब, अरे निजाम साहब एक मिनट, लक्ष्मण सौजी को जवाब तो देने दीजिए। झूठे लोग जाके धर्म सीखो अपने धर्म गुरुओं से जी। आप झूठ बोलने के लिए पैदा हो गए हैं। चलो ठीक है, क्या हार कैसे गए? गुरु बीजेपी अयोध्या कैसे हार गई? कहा कि ये गलत काम है, आपने उनकी बात सुनी क्या? बोलने दो, आप खुद जगत गुरु हैं। बोलता हूँ ना, कैसे हार गए? आप धर्म के ठेकेदार हैं, ये मोदी धर्म के ठेकेदार हैं। मैं बोलता हूँ, बोलिए। अरे आप सर अयोध्या कैसे हारे? कांग्रेस वालों ने राम के खिलाफ कितने वकील खड़े किए थे पहले इसका जवाब दो। चौबीस बन बन मत करो, चौबीस का जवाब दो। मालूम नहीं कांग्रेस लड़ने नहीं गई थी राम मंदिर के खिलाफ? राम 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 मंदिर के खिलाफ कितने वकील कांग्रेस ने खड़े किए थे कोर्ट में? इसका जवाब दो पहले, ये जवाब है क्या तुम्हारे पास? धार्मिक चीजों को आप भूल रहे हो। राम साजी साहब, अरे एक मिनट यार, आई हैव टू एंड द शो राइट हियर, मुझे ये शो समाप्त करना पड़ेगा यहीं पर। लक्ष्मण सौजी साहब, ये बात बिल्कुल ठीक है कि 24 कांग्रेस के बड़े बड़े नेता थे, जो वकील भी हैं, जो खड़े हुए थे बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी के साथ थे, ऐसी कोई बात नहीं, 24 थे। मेरी बात सुन लीजिए, 24 थे, मैं गिन के बता रहा हूं, सबके नाम बता देता हूं। लेकिन लक्ष्मण सौजी साहब, आप ये बताइए, फिर अयोध्या कैसे हार गए?
भारतीय जनता पार्टी अयोध्या कैसे हार गई? अरे बताइए ना, अरे निजाम साहब उनको बोलने दीजिए ना, मुझे बोलने दो ना, निजाम साहब बोलने दो दीजिए, सवाल पूछा उनसे, बड़ा अहम सवाल है कि अयोध्या कैसे हार गए? अगर इतने ज्यादा अच्छे काम किए, इतने बढ़िया कर्म किए, तो आप बताइए, बोलिए सर। साहब बात ऐसे है, बात सबको मालूम है साहब, अयोध्या कॉन्स्टिट्यूंसी का नाम वहां मंदिर हुआ है, आज लोग अयोध्या नाम से बोल रहे हैं, वो कॉन्स्टिट्यूंसी का नाम है फैजाबाद जी है, वहां जो 6 विधानसभा क्षेत्र है उसमें अयोध्या विधानसभा क्षेत्र से भाजपा के प्रत्याशी आगे है, वहां ये सब दल इकट्ठे होकर अयोध्या में हार गए हैं। इतना ध्यान रखो, जब अयोध्या की बात आती है तो अयोध्या में ये विपक्षी दल इकट्ठे आकर भी हार गए हैं, वहां भाजपा जीती है, लेकिन दूसरे 5 कॉन्स्टिट्यूंसी में जहां जहां इन लोगों ने धर्म के आधार पर राजनीति की है और मोदी को हराने का जो बीड़ा उठाया था, इस तरीके से वहां की हार को देखना पड़ेगा। और सिर्फ ये तो सिंबल है, देश में जिस तरह से मतों का विभाजन हुआ है, मैंने बोला पहले, हमने जो भी योजनाएं की हमने धर्म के आधार पर, जात के आधार पर योजनाएं नहीं की, हमने समग्र समाज के लिए, भारतीयत्व के लिए योजना की। तो फिर ओबीसी समाज आपके खिलाफ कैसे हो गया? मुसलमान के घर में सर, वहां तो पासी, अगर अगर तो पासी समाज है, मुसलमान को मत दो सर, एक मिनट, अगर हमने शौचालय दिया है तो मुसलमान के घर में मत दो, हमने ऐसा नहीं किया है, हमने सब शरीक को न्याय, सबका साथ सबका विकास हमने किया, लेकिन जातिवाद के आधार पर, धर्मवाद के आधार पर देश को तोड़ने की जो साजिश रची है जी, जो विदेश के जो लोग भारत का विकास, मतलब पंडित नेहरू जिम्मेवार है सर। ये बताइए लक्ष्मण सौजी साहब, वहां तो जो पासी समाज है और अन्य ओबीसी समाज जो है उनकी मेजोरिटी है, मुसलमान भी है वहां पे, लेकिन ज्यादातर ओबीसी है, तो ओबीसी ने आपके खिलाफ कैसे वोट दिया ये बताइए? आपने तो केशव प्रसाद मौर्य जी को डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया सर। देखो आपने एक कॉन्स्टिट्यूंसी की बात की, मैंने अयोध्या के बारे में बताया, अयोध्या हार गई, ये कितना प्रचार किया इन्होंने, आज मैं बोल रहा अयोध्या हारी नहीं है, अयोध्या में हमारा प्रत्याशी जीत गया है, अयोध्या में हम जीते हुए हैं, ये धर्म के आधार पर इन्होंने जो चापलूसी की है इन लोगों ने, वहां हमको हार का सामना करना पड़ा, लेकिन हम वो विश्वास हासिल कर रहेंगे भविष्य में, इतना भी ध्यान रखो। एब्सोल्युटली वंडरफुल। हमको तो आप ये बताइए, एक बहुत अहम बात है जो लक्ष्मण सौजी साहब ने कही, एक मिनट सर, वो मैं चाहूंगा निजामुद्दीन रहीम जी उसका जवाब दें, जो बात आपने कही वो क्या है, शोरगुल में वो बात जो है खो गई। निजाम साहब, आदरणीय राहुल गांधी जी जो अभी एज लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पहली बार वो आधिकारिक नेता प्रतिपक्ष बने, लेकिन 5 साल से सर वो वायनाड के MP हैं, तो लक्ष्मण सौजी साहब ने कहा 5 साल से वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, सबको मालूम है गाडगिल कमीशन की जो रिपोर्ट आ चुकी है कि बहुत सेंसिटिव एरिया है, तो वहां पर जो भूस्खलन हुआ, जो लैंडस्लाइड हुई, उसको लेकर के क्या राहुल गांधी जी ने कोई मीटिंग करी थी पहले, क्या कुछ कहा था कि भाई ये खतरा है यहां पर कुछ कीजिए, ऐसा कुछ हुआ क्या? अब आप बताइए निजाम साहब, उन्होंने उसका रोड मैप, सर सुनिए, वो बिल्कुल क्लियर, अगर आपने 4 दिन पहले दैनिक भास्कर पढ़ा हो तो दैनिक भास्कर में उसकी पूरी रिपोर्ट, राहुल गांधी ने कैसे वहां राज्य के मुख्यमंत्री, यहां तक कि आप जो है नितिन गडकरी का बयान सुन लीजिए, नितिन गडकरी खुद अप्रोच किए थे वहां के मुख्यमंत्री को, वहां का मुख्यमंत्री कांग्रेस का नहीं है, उसने कहा हमारे पास इतना फंड नहीं है कि उस तरह की चीजों का हम डेवलपमेंट कर सके, और ये त्रासदी थी, हम उस त्रासदी में भी वहां लोगों के लिए काम कर रहे हैं, घर बना रहे हैं, जा रहे हैं, हम उस पर ये नहीं कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री ने क्या किया क्या नहीं किया, क्योंकि वो इस तरह की घटना हिंदुस्तान के जिस सूबे में भी होगी, जब गुजरात में हुआ तो क्या कांग्रेस और पूरा देश उनके साथ नहीं खड़ा था, क्या जब लातूर में हुआ था भूकंप तो पूरा देश नहीं खड़ा था, तो जो इस तरह की घटना होगी उसके साथ देश खड़ा होगा, वहां हिंदू धर्म मुस्लिम धर्म या किसी के लिए बात नहीं है, धर्म का की जो बातें और बहस है वो बीजेपी की अपनी उपज है, आज ये कह रहे हैं कि हम सबका साथ सबका विकास करते हैं, 548 सीटों में कितने मुसलमान को इन्होंने टिकट दिया, कितने मुसलमानों को इन्होंने मंत्री बनाया, कितने जैनियों को इन्होंने केंद्र में मंत्री बनाया, क्या ये झूठ का पुलिंदा? महाराष्ट्र में एक भी टिकट आपने नहीं दिया, एक भी टिकट लोकसभा में मुसलमान को नहीं दिया, उनको सिर्फ
उनको सिर्फ अपनी अपनी बात छुपाने के दूसरे के बात निकलने का पूरा हिंदुस्तान देख रहा अपनी, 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 अपनी लोकसभा सीटों में आपने कौन सा मुसलमान को बीजेपी किसको मंत्री बनाया? गुजरात में पिछले 15 सालों जब जब विकास का मुद्दा आता है ना, जब जब विकास का मुद्दा आता है तो कांग्रेस पीछे चली जाती है, फिर राजनीति लाते हैं। विकास का मुद्दा आता है तो उनको सांसद दिखते हैं, विकास का मुद्दा सरकार दिखती है। क्या कौन सा विकास किया? जो विकास, जो विकास किया सामने दिख रहा है कि अभी 17 पुल गिर गए। विकास, ये विकास किसके पास? रेलवे के दर्जनों एक्सीडेंट हो गए, सैकड़ों लोग मारे जा रहे हैं। कश्मीर में दर्जनों आतंकवादी, हमने नलों में पानी दिया, ऐसा बोला मुसलमान के घर पे पानी मत दो। 2-4 करोड़ टॉयलेट बनाया है मोदी जी ने, उनके इतिहास के पन्ने में लिखा जाएगा। और जितना कांग्रेस ने बनाया उसको बेचने का इतिहास भी इनके नाम पे लिखा जाएगा। क्या क्या इन्होंने बेचा? आपके जमाने में सोना को कैसे बेचा, तेल कंपनियों को कैसे बेचा, और ओएनजीसी को कैसे बेचा देश में? इसके अलावा इन्होंने क्या बनाया? जिस बाबरी मस्जिद का इशू था उस जगह पे भी मंदिर नहीं बन सके, और उसे सुप्रीम कोर्ट को आदेश देना पड़ा। निजामुद्दीन जी, महाराष्ट्र में वो एमवीए का स्टैंड क्या है? मराठा आरक्षण क्या ओबीसी कोटा से दिया जाना चाहिए? बिकॉज आज भी मराठा समाज के सब लोग शरद पवार जी के पास गए, देवेंद्र फडणवीस जी के पास गए, स्टैंड क्या है? कहता है जो संविधान कहता है, कांग्रेस ने अपने दौर में संवैधानिक तौर पर रिजर्वेशन ओबीसी को दिया है। अगर आप ओबीसी का आरक्षण निकाल कर आप किसी और को देंगे तो फिर आपको जूता खाना है। जनता दौड़ रही है रोड पर, और अभी फिर सबक सिखा देगी इनको। अभी 1 महीने के बाद महाराष्ट्र में चुनाव है, तो चुनाव के बाद भी हम ही आने वाले हैं आपके साथ। आपको समझ आ जाएगी कि जनता ने आपको कहां पहुंचा दिया है। अभी आपसे सिर्फ एक राज्य छीना, दो छीना, 3 राज्य छीना, लोकसभा में आपको बीजेपी नेता से एनडीए कर दिया, और इसके बाद आपको हम विपक्ष में पहुंचा देंगे। तो ओबीसी कोटा में नहीं, ओबीसी कोटा से नहीं चाहिए मराठा रिजर्वेशन? राहुल गांधी ने जो पहले कहा इनको बोलने दो कि ओबीसी के रिजर्वेशन के लिए सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन को बदलने की जरूरत है, क्योंकि जब रिजर्वेशन का 52% लागू करेगा। और ये तो झूठ बोलकर धोखा देके लोगों से कहना कि हम आपको रिजर्वेशन देंगे, कहां से देंगे? जब सुप्रीम कोर्ट की एक गाइडलाइन डिसाइडेड है कि 52% के बाद आप नया रिजर्वेशन नहीं दे सकते। बिहार में जो रिजर्वेशन नीतीश ने दिया था वो रिजर्वेशन उड़ गया। तो राहुल गांधी ने एक सही बात कही थी कि हम संसद में वो बिल लाएंगे कि 52% रिजर्वेशन को खत्म करके एक्सेस नया रिजर्वेशन के लिए नया मसौदा तैयार करके सुप्रीम कोर्ट को पार्लियामेंट से पास करके देंगे, तो फिर आप उसे लागू करेंगे। जब ये डिसाइडेड है, मतलब ये हुआ कि एक ही तरीका है वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, राइट? ओके निजाम साहब, बोल लेते हो। ओके निजाम साहब, अब आप बोलिए। देखो कांग्रेस के प्रवक्ता जब ये बात जो डिबेट में कह रहे हैं ना, ये महाराष्ट्र में कोई भी एक कांग्रेस के नेताओं को बोलने दो। ये उधर जाते हो तो ऐसी बात करते हैं, इधर जाते हो तो ऐसी बात करते हैं, स्पष्ट कोई भी बात नहीं करते हैं। जिसकी वजह से रिजर्वेशन जिनका है उनका नुकसान हुआ है, वो बाजू को रह गए। उनको हमेशा आरक्षण के खिलाफ जो कांग्रेस है, आज तक कांग्रेस ने यह करने को कांग्रेस को किसने मना किया था? 55 साल सरकार में रहे, समस्याएं क्यों बढ़ाते रहे आप लोग? आज तुमको शांतपति आ गई क्या? हम ऐसा करेंगे, हम वैसा करेंगे, तुमको किसने रोका था पहले? आरक्षण के खिलाफ आप लोग पहले से 55 साल संसद में और विधानसभा में रहे, और आज हमको शांतपति, जब हमारी सरकार आई है तो तुमको ये शांतपति आ रही है? ये जो शाहने आप बन रहे ना अभी, ये पूरे जमाने से आकर बोलो, आपके नेता लोग ने बोलना चाहिए बाहर। वो ओबीसी में जाकर बोलते हैं कि कैसा आरक्षण रखेंगे, उधर मराठा को बोलते हैं कि कैसा करना चाहिए। ये विभाजन का झगड़ा किसने लगाया है? ये विभाजन का झगड़ा आप लोगों की देन है या हमारे डेमोक्रेटिक मूवमेंट को? पूरे कांग्रेस की वजह से तो ये मुद्दे आया है। सरकार आपके पास थी ना, आपको किसने रोका था ये करने के लिए? तो सर, क्या ओबीसी कोटा में से मराठा आरक्षण मिलना चाहिए? लक्ष्मण सोजी साहब, बात ऐसी है, आरक्षण के बारे में भारतीय जनता पार्टी की जो राय है, जो नीति है, वो जो बहुत स्पष्ट है, खुलकर है। हमने इसमें कभी राजनीति नहीं की है।
जब देवेंद्र जी फडणवीस मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने लिए इसके लिए जो कानून बनाया, जिस तरह से कोर्ट में मुद्दा गया, जब कोर्ट में मुद्दा गया तो उद्धव ठाकरे जी मुख्यमंत्री थे और शरद पवार जी सोनिया गांधी उनके साथ में थे। कोर्ट में ये लोग अच्छे वकील देकर क्यों नहीं लड़ पाए? क्योंकि ये इसके खिलाफ थे, उनको ये करना नहीं था, उनको झगड़ा लगाने में इंटरेस्ट है, आपस में झगड़े लगा लो। आप मुझे ये बताइए, राजनीति करेंगे तो ठीक है, ये बात आपकी मैं मानता हूं, लेकिन आप मुझे ये बताइए, इसके मराठा आरक्षण को लेकर के इतना लंबा प्रोसेस करने की जरूरत क्या थी? फिर वही बिल जो देवेंद्र फडणवीस साहब लाए थे उसी को रिवाइव कर देते, क्योंकि बॉम्बे हाईकोर्ट तो आपको ओके दे चुका था, मंजूरी दे चुका था, वही चीज लेकर के सुप्रीम कोर्ट वापस जाते। प्रॉब्लम क्या है? अभी भी हम वहीं पर है। अरे आप छोड़ो यार, निजाम साहब एक सेकंड, तुम्हारे पास थी, निजाम साहब एक सेकंड, जब सरकार तुम्हारे आती है तो ये मुद्दे नहीं आते हैं। कांग्रेस वाले चापलूसी सर, वैसे वो पिटीशन जो है सरकार में रहने के बाद ये सवाल आज खड़ा क्यों होता है? लक्ष्मण सौजी साहब, जो सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन है, सुप्रीम कोर्ट में जो केस है महाराष्ट्र गवर्नमेंट का, वो अभी भी पेंडिंग है, अभी खत्म नहीं हुआ है, वो वहां पर भी लड़ सकते हैं। ले बिल्कुल बिल्कुल हम तैयार हैं उसके लिए, आज भी हमने वही दावा किया, वही वादा किया है, वही दावा किया है हम कांग्रेस वाले। लेकिन अभी तकलीफ होने वाली है सर, लक्ष्मण चौधरी साहब आप माने या ना माने, बहुत तकलीफ होने वाली है, क्योंकि ओबीसी वर्सेस मराठा शुरू हो गया। हमारी कमिटमेंट समाज के साथ है। मुसलमानों का रिजर्वेशन खत्म किया देवेंद्र फडणवीस ने, मुसलमानों का रिजर्वेशन खत्म किया, हमने कभी किसी का रिजर्वेशन खत्म नहीं किया, हमने रिजर्वेशन दिया। आपने 27% ओबीसी को रिजर्वेशन जो मिल रहा है वो कांग्रेस की देन है, संविधान बचा है वो कांग्रेस की देन है, रिजर्वेशन बचा है वो कांग्रेस की देन है, वरना ये निकम्मे कर्तव्य छाए होते। आज आज भी उसी पर लगे हैं कि रिजर्वेशन खत्म कर दो। मोदी जी का बयान है कि मैं रिजर्वेशन के विरुद्ध हूँ, मैं अगर आप क्लिप इनको दिखा सकते हैं तो दिखा दीजिए, आपके पास वो क्लिप है इनको दिखा दीजिए, क्योंकि ओबीसी का रिजर्वेशन भी कांग्रेस ने दिया और इनका रिजर्वेशन कांग्रेस ही नहीं है, क्योंकि ये बेईमान लोग हैं, इनको इनके ऊपर देश भरोसा नहीं करता। आज आज अमेरिका हो, रशिया हो, या कोई भी विदेश स्थिति हो, आप अमेरिका रशिया में घूमिए, हिंदुस्तान वो ईमानदारी के लिए मानते हैं, ट्रांसपेरेंसी के लिए मानते हैं, जो हमारी ईमानदारी है राष्ट्र के प्रति और दुनिया के प्रति। सारे बेईमान इस देश के, सारे बेईमान जितने भी हो सकते हैं और आप ईमानदार हो गए। हमको सिर्फ राजनीति नहीं करनी है, हम सिर्फ राजनीति करने वाले लोग नहीं है, इतना ध्यान रखो। हम सिर्फ अभी वकाफ बोर्ड का और एक एक्ट अमेंडमेंट लेके आके क्या मुसलमानों के हक आप छीनना चाहते हो? साहब जी साहब, मुसलमानों का हक जो है बिल्कुल, ये मुसलमानों की प्रॉपर्टी पर कब्जा करना चाहते, जब तुमने अन्याय करके बहाना लाकर वह बोर्ड खत्म करने जब, का जब आम आदमी का अन्याय करके जो तुमने लूटा है, और इनके बाप दादा की नहीं है, ये मुसलमानों ने उसको डोनेट किया है। ये वक्फ बोर्ड के वकील है क्या? ये वक्फ बोर्ड के वकील है क्या? पहले इनको पूछो, ये वक्फ बोर्ड के मालिक है, हमारे बाप दादों ने वो जमीन दिया है, आपने नहीं दिया है, तुमने लूटा है, लूटा है। बोर्ड के मालिक है कांग्रेस के बाप दादों ने, नहीं है मालिक है मालिक। अरे आप कांग्रेस के है क्या? हमारे बाप दादा ने उसको दिया है वो जमीन, आप कांग्रेस के है क्या? आपके बाप दादा ने नहीं दिया वो जमीन, कांग्रेस है क्या मुस्लिम है ये बताओ पहले, आप कांग्रेस के है क्या मुस्लिम बोल के आए हैं? दे रहा हूं तुमको, आप यहां डिबेट में, आप डिबेट में कांग्रेस बोल के है क्या मुस्लिम बोल के है ये बताओ पहले। मैं आपको हमारे बाप दादा कांग्रेस के बाप दादा जगह का उस जगह का मालिक बता रहा हूँ। वर्क बोर्ड क्या कांग्रेस के बाप दादाओं का, मुसलमानों की बपौती है, मुसलमानों की, कांग्रेस के बाप दादाओं की बपौती है, मुसलमानों की जमीन है और आप बेईमानी से उसे लूटना चाह रहे हो। जय भारत के न्यायपालिका है, भारत का कोर्ट है, जब भारत की सरकार बदली है, भारत में सरकार नाम के संविधान के ऊपर देश चलेगा, ये क्या कांग्रेस के बाप के जागीर है क्या? देश कैसा भी चलेगा, देश संविधान पे नहीं चल रहे, ये संविधान लेके नाचते हो संसद में और संविधान का हर मिनट के लिए अपमान करते हो। लेकिन बीजेपी का ये कहना है संविधान पे चलेगा, लेकिन निजाम साहब सरकार का ये कहना है कि वक्फ बोर्ड में अमेंडमेंट जरूरी है क्योंकि
मुस्लिम कम्युनिटी से ही लाखों चिट्ठियां आई हैं जिसमें यह कहा गया है कि वक्फ बोर्ड में जो 35 वक्फ बोर्ड हैं पूरे देश में उसमें बहुत करप्शन है, उठा उठा के जो लैंड किसी को दे नहीं सकते, कुछ नहीं कर सकते, वो उठा उठा के दी जा रही हैं और लोग अपनी जेब में पैसा डाल रहे हैं। निजाम साहब आप बताइए, लूट मारना ये धर्म है क्या? देखिए वक्फ बोर्ड के बारे में सिर्फ दो सेंटेंस सुन लें आप, आप इनको चुप रहने बोलिए, पहले इनको पता होने चाहिए। लक्ष्मण सोजी साहब एक सेकंड उनको बोलने दीजिए ना, वक्फ बोर्ड है क्या जी? वक्फ बोर्ड जो है सुन लिए सर जी, ये वक्फ की जो जमीनें हैं हमारे बाप दादों ने इसे अपने धार्मिक कार्यों के लिए डोनेट किया है, की जमीन जी, वो वक्फ की जितनी जमीनें पूरे देश में है वो तो हो गया, हमारे धर्म के कार्यों के लिए डोनेटेड जगह हैं जी। अब सरकार जबरन उन जमीनों पर अगर कब्जा करने की बात करेगी तो हम इनको छोड़ देंगे क्या? तो सर ये बता दीजिए निजाम साहब, अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट निजाम साहब, एक मिनट लक्ष्मण सोजी साहब, लेट मी क्वेश्चन वन मिनट लक्ष्मण सोजी साहब, दिस इज इम्पोर्टेंट, सोजी साहब ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट निजाम साहब, निजाम साहब मैं आपकी बात मानता हूँ, एक मिनट आई एग्री विद यू, तो फिर आप एक छोटी सी चीज मुझे बता दें, अल्टमन रोड पर एक बहुत खूबसूरत जमीन थी, वक्फ बोर्ड के मुताबिक वो रिजर्व की गई थी मुस्लिम यतीम लड़कियों के लिए, आज वहां पर एक इमारत खड़ी है जिसका नाम एंटिला है, आपकी सरकार थी, वक्फ बोर्ड आपके अंडर था, तो वो जमीन उधर कैसे दे दी गई ये बता दीजिए मुझे। देखिए मैं आपको दे नहीं दी गई सर, सर सुनिए मैं आपको बता रहा हूं, वो जो है जमीन उन लोगों की थी जो वहाँ यतीम खाना चलता था, दी गई? नहीं है किसने दी? वहाँ यतीम बच्चों का खाना बनता था, सुनिए आप, उस जगह का चेंज ऑफ यूजर करके इन लोगों ने, आपकी सरकार थी, इनकी बेईमानी से सर, आपकी सरकार थी, हमारे जो ट्रस्ट के 10 सालों से हमने उनको लगातार, सर आपकी सरकार थी 15 साल, सर 99 से लेकर के 2014 तक आपकी सरकार थी, यस हम कहा हम एक्सेप्ट कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि ये जमीन ओके, आप लक्ष्मण सोजी साहब आप बताएं, सोजी साहब आप बताएं, आज भी टाइटल, आज सुनिए आप पहले सर जी, आज भी वो 10 सालों में जब वो जमीन का डेवलपमेंट आया तो वहाँ कांग्रेस कारपोरेशन में नहीं थी, कांग्रेस में जो है वहाँ कारपोरेशन ऑफ मुंबई ने उनको हाउस बनाने के लिए परमिशन और उनका लाइसेंस दिया, वो कांग्रेस की सरकार ने नहीं दिया, वो बीजेपी और शिवसेना की पिछले 15 साल कारपोरेशन में थे, इन्होंने उसका नक्शा पास किया, सर गवर्नमेंट को रोकना चाहिए था, आपको रोकना चाहिए था, कांग्रेस को क्यों नहीं रोका? सर मुख्यमंत्री आपका, अर्बन डेवलपमेंट मंत्री आपका, हाउसिंग मिनिस्टर आपका, माइनॉरिटी अफेयर्स निजाम सर, वक्फ मिनिस्टर आपका, अनीस एंड बिफोर दैट अनीस अहमद, अनीस अहमद यस, झूठ झूठ पे झूठ बोलने का सर, आप बताइए, अब आप बताइए लक्ष्मण सोजी साहब, ये जमीन जो है, एक मिनट सर, सर राजनीतिक दल की नहीं है, निजाम साहब एक मिनट, के ट्रस्ट की प्रॉपर्टी, आई एग्री विद यू एब्सोल्युटली, तो निजाम साहब जो बोल रहे हैं, आपको घर बनाने का परमिशन कौन देता है? सर निजाम साहब एक मिनट, सर एक मिनट, कॉर्पोरेशन देती है ना, कॉर्पोरेशन पिछले 15 साल में कौन था? अरे आप ओनर थे तो कंप्लेन कर सकते थे ना, सर 20 साल, अभी मेरी बात सुनो, 20 साल, अच्छा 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 लक्ष्मण लक्ष्मण जोशी साहब, अरे निजाम साहब बात हो गई ना, सारी दुनिया को मालूम पड़ गया, शिवसेना बीजेपी बीएमसी में मेजोरिटी में थी, मानते हैं, लेकिन लक्ष्मण सोजी साहब आप बताइए सर, एक सेकंड सर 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 प्लीज प्लीज, निजामुद्दीन जो आपके ऊपर आरोप लगाया जा रहा है कि आप जान करके मुसलमानों के हक छीनना चाहते हैं, उसके बारे में बताइए, मुझे अभी बात करने दो, आप बोलिए, बात ऐसी है, जब हम चैनल पे डिबेट के लिए बहस के लिए आते हैं तो हम कोई शत्रुत्व बोल के नहीं आते हैं जी, भाई निजामुद्दीन से मेरा कोई वैयक्तिक कोई शत्रुत्व नहीं है, लेकिन जब विकास की बात होती है तो विकास के ऊपर रहना चाहिए, जब संविधान की बात होती है संविधान के साथ प्रामाणिक रहो, जब देश की बात होती है देश के साथ प्रामाणिक रहो, जब देश की बात निकालेंगे तो आप दूसरी बात निकालेंगे, जब ये बात निकलेगी आप दूसरी बात निकालेंगे, जब तीसरी बात आएंगे आप चौथी बात निकालेंगे, जो मुद्दा है मुद्दे के साथ चिपके रहो, संविधान के साथ खिलवाड़ करने का और संविधान का अपमान करने का जितना कांग्रेस ने किया है अपने अपने कार्यकाल में, जरा गिरेबान में झांक के देखिए ना, संविधान का सम्मान हमने किया है, जो संविधान के निर्माता है बाबा साहेब अंबेडकर का सम्मान हमने किया है, बात का जवाब नहीं दे रहे, ये ध्यान में रखो सर, सवाल का जवाब तो दीजिए साहब,
बात है, क्या आप मुसलमानों के हक छीन रहे हैं? साहब अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे, तो बाजू वाले नेबर राष्ट्र में जो हमारे पड़ोसी देश के साथ हमारे संबंध कैसे रहेंगे, इसके लिए हमने क्या प्रयास करने का बाकी छोड़ा था? हमने सभी प्रयास किए, लाहौर बस के लिए किए, पाकिस्तान के साथ दोस्ती करने के लिए किए, लेकिन हम जब हम अखंड भारत का जब चित्र सामने लाते हैं तो हमको लोगों के साथ अखंड भारत चाहिए, ये ध्यान में रखो। हम लोगों के अलावा अखंड भारत का हमारा ये नहीं है, लेकिन राष्ट्रीयता क्या है, राष्ट्रीयत्व क्या है, भारतीयत्व क्या है, भारत की पहचान क्या है, इसके साथ खिलवाड़ करेंगे और आप संविधान के खिलाफ अपना खुद का कानून लेकर चलेंगे तो ये कैसे चलेगा आगे जाकर? कभी ना कभी तो आगने वाली नस्ले को तो कहने का मतलब ये हुआ देना पड़ेगा। तो सर कहने का मतलब ये हुआ कि जो 40 अमेंडमेंट आप लाने वाले हैं तो देश के बारे में सोचना चाहिए। तो सौजी साहब वो सब मुझे बोलने, वर्क बोर्ड का मामला जब हमारे मुख्यमंत्री जी एकनाथ जी शिंदे, देवेंद्र जी फडणवीस, अजीत दादा, इनके सामने जब आया है तो वर्क बोर्ड का कामकाज अच्छे तरीके से चलने के लिए बजट में प्रावधान किया है हमने, ये ध्यान में रखो। या आपने कभी किया नहीं है, आपको ये अच्छा चलेगा, ये भ्रष्टाचार मुक्त चलेगा ये लगता ही नहीं है आपको। भ्रष्टाचार करने के लिए बोर्ड नहीं बनाया है, इसमें जो गलत हो रहा है, जो गलत, सब अभी बोलने दो ना, अभी मुझे बोलने दो। जब देश के साथ गलत हो रहा है, देश तोड़ने की साजिशें जहां होती है वहां देश के खिलाफ जो होने वाली साजिशें आप कम करो। क्या कितने कितने मदरसों में झूठा झूठा पढ़ाया जाता है, इसके बारे में कभी बोलेंगे नहीं? ये देश के साथ खिलवाड़ नहीं है ये। अगर आपने मदरसे में पढ़ाया, मौलाना आजाद जो है मदरसे से पढ़ के आए, तुम मौलाना हुसैन मदनी मदरसे से पढ़ के आए, कलाम आजाद के लिए हमको गर्व है, लाखों हिंदू बच्चे भी पढ़ के आए, कलाम आजाद हमारे राष्ट्रपति थे, हमको गर्व लगता है उनके ऊपर। अरे आपका ईमानदारी से चर्चा करनी नहीं है, आपका असली चेहरा आप मुस्लिम विरोधी हो, आप देश तोड़ने वाले हो, आपके मुंह पे आ गए मदरसा, आपके पास आखिरी हथियार यही है, हिंदू मुस्लिम करने के अलावा मैं कुछ नहीं कर सकता। आप मदरसों में इस मदरसे, आपने एक मदरसा उत्तर प्रदेश इस देश का नहीं ला सकते जिसने देश की आजादी में काम नहीं किया। झूठे शिक्षक, झूठे मदरसे कितने सामने आ गए, उनका बजट खर्चा किया 10-10, 20-20, 30-30, 8,70,000 प्रॉपर्टी है, 8,70,000 प्रॉपर्टी है, 9,40,000 एकड़ है, 9,40,000 एकड़ है, इसके चर्चा हम लोग कर रहे हैं। 40 अमेंडमेंट लाने वाले सब मुसलमानों की, मुसलमानों के बाप दादा ने उनको डोनेट किया है अपने धर्म के कार्यों के लिए, इन जैसे बेईमान नेताओं के लिए नहीं, उसको जानते हैं। संविधान का अपमान मत करो, अभी भारत सरकार है ये संविधान पे चलेगी, ये संविधान संविधान हाथ में लेके आप किसी की प्रॉपर्टी को कब्जा करना चाह रहे हो संविधान दोहाई संविधान की दे रहे हो। आई डोंट थिंक वी गोना गेट एनीथिंग रैशनल फ्रॉम दिस बट द फैक्ट रिमेंस आप अंग्रेजों के निजाम साहब, अगर वक्त बोर्ड की संविधान की लक्ष्मण सौजी साहब और निजाम साहब, अगर वक्फ बोर्ड में संशोधन किया गया तो सर सोच लीजिए आदरणीय सम्माननीय नीतीश कुमार जी और चंद्रबाबू नायडू जी का क्या रवैया रहेगा, ये सोच लीजिएगा। आगे आपके ऊपर है, आपकी सरकार है, संविधान खतरे में है, सरकार बैसाखियों पे टिकी है सर, संविधान खतरे में है, पांव खींचे जा सकते हैं। संविधान सिर्फ हाथ में लेके खेलने की चीज नहीं, संविधान जीने का, संविधान श्वास रहना चाहिए, संविधान के साथ खिलवाड़ करने का, संविधान के साथ बेईमानी करने तो क्या नायडू साहब संविधान के साथ बेईमानी आपने किया? सुप्रीम कोर्ट ने आपका मुख्यमंत्री हलफनामा देने के बाद भी क्या हरकत किया पूरा देश जानता है। आपने संविधान की बात आपके साथ माने ही नहीं, क्या नायडू साहब और नीतीश कुमार जी आपके साथ रहेंगे अगर आप वक्फ बोर्ड में, वक्फ एक्ट में अगर आप 40 अमेंडमेंट लेकर आते हैं, क्या वो फिर भी रहेंगे आपके साथ? साहब बात देखो साहब, मुझे बात करने दो, बीच में मत टोका करो जी, बोलिए। अभी साहब बात ऐसी है, 2024 चल रहा है और जिस तरह से मोदी जी ने 10 साल काम किया है ना, ये बहुत अलग बात है। अटल जी जो संवेदनशील थे हमारे, जब हमने सबका सम्मान करते हुए कुछ अपमान सह लिए, लेकिन देश के साथ आगे कोई खिलवाड़ करेगा
तो वो बर्दाश्त कोई नहीं करेगा, ये ध्यान रखो। आज जनता जाग उठी है, जनता कांग्रेस वालों के साथ नहीं है। ये कितना भी नाटक इन्होंने करने दो, इनका नाटक ज्यादा दिन चलने वाला नहीं है। जो नेशनल हेरॉल्ड की बिल्डिंग हड़पने वाले लोग वोट बोर्ड की ईमानदारी की बात करते हैं, क्या इनके पास ईमानदारी क्या है? अरे आप अपनी ईमानदारी देखो, आप अपनी ईमानदारी देखो कि मंदिरों की जगह को बेच खा रहे हो, देश की आप अपनी ईमानदारी देखो कि धर्म की जगहों को मंदिरों को बेच रहे हो, आप क्या ईमानदारी की बात करेंगे? जो बेईमान की दलदल में पैदा हुआ हो, मुझे मालूम, जो अपने माँ बाप के साथ चोरी कर रहा हो, जो खुद का इतिहास नहीं होता है, वो आप क्या बात करेंगे? नेशनल हेराल्ड की नेहरू था जिसने नेशनल हेराल्ड बना दिया, नेहरू थे जो ये सब कर दिए। आज जो बेच रहे हो ना, आज जो बेच रहे हो भी नेहरू की देन है। राम मंदिर का सत्ता जिहाद, सत्ता जिहाद, बैंक पे पैसा जाएगा ये बोला था आपने, बिल्कुल जाएगा। जिन राज्यों में हमारी सरकार जाएगा, जो एक हम झूठ नहीं बोलते कि 15 लाख खाते में दे रहे हैं, आपका झूठ नहीं बोलते कि 15 लाख खाते में दे रहे हैं, 2 करोड़ नौकरियां देंगे और देश में सोने चांदी की सड़क बनाएंगे, ये किसका नारा था? लक्ष्मण शाह जी 15 लाख निजाम साहब, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच जेंटलमैन, ग्रेट प्लेजर एज ऑलवेज हैविंग यू ऑन द शो। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। कांग्रेस का नहीं है, दैट्स इट, सब कांग्रेस का है, सब कांग्रेस ने बनाया, जनरल, दैट्स इट, दैट्स ऑल वी गॉट फॉर यू, आई रियली विल हैव टू एंड इट ओवर हियर। नमस्कार। देश को आजाद होने के बाद 53 साल तक आपने झंडा नहीं लगाया। बाबा जनबल लक्ष्मण सौजी साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। निजामुद्दीन साहब, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। जेंटलमैन, थैंक यू वेरी मच। गरीब कल्याण के लिए हमारी सरकार है, ऑल द वेरी बेस्ट टू यू जेंटलमैन। आई होप समथिंग गुड कम्स आउट ऑफ दिस। आई होप द पीपल ऑफ द कंट्री विल डिसाइड फॉर देमसेल्व्स व्हाट नीड्स टू बी डन एंड व्हिच गवर्नमेंट इज गुड फॉर देम। आधार पर सरकार नहीं चलाते, रोड पे बस रहा है। अरे आप छोड़ो, आपने गरीब कल्याण का कोई एजेंडा नहीं है। बाबा जनबल, थैंक यू, दैट्स इट, that's it, bye bye, namaskar, jai hind, jai maharashtra, it was a fantastic, jai bhavan, bahut zabardast, har har mahadev, thank you gentlemen again, thank you very much, I hope they are more polite to each other next time they come, that's it, but well, both were aggressive, dono aggressive the, yeah, but the only thing is people couldn't hear it, people couldn't hear it very much. I would request the production team kindly to thank both the gentlemen on our behalf, because if we thank them on screen, they'll start off again. Yes. And we'll be stuck right over here. So that's it. But the only thing is, Pradeep ji, from whatever I've heard, the border at the Bangladesh border, even though it is stable, might become unstable later. We don't know. There's a lot of influx. I mean, people want to come. People want to cross over, but they're not able to. And most of them are Hindus. They're trying to leave that place and cross the border and come into India. And the Nobel Prize winner for economics from Bangladesh, Muhammad Yunus, has just taken the flight from Paris to Dhaka. I think he should be landing any moment. All the protesters want him to take over. And he has given a very correct signal. He said, we need to take India into confidence. We need India's friendship. We need their help also to rebuild Bangladesh. Yes. So he said, we are friends with India and let us behave like that. I hope the people listen to him. I hope so too. It's very difficult to... To get the mob to listen to anyone. Mob, we couldn't even get 2 people to listen to us. Yes. Right now. We couldn't. So can you imagine what the situation will be over there? Hey, the mob will listen only if the army forces them to listen. That's it. That's what will happen. There's no doubt about it. Do we have Mr. Mukesh Gandhi with us? Tianla? No, we don't. All right, not yet. Okay. So all I'm saying is this Waqf Board matter, Pradeep ji. Bilkul, sir. And this Maratha versus OBC matter is going to snowball. It is not going to go away. So, unless and until people start to take a very rational view of things, but I doubt it very much. Sir, elections are not the time when people take a rational view. Ji. I mean, look at more players who entered the field. First, it was only Jarange Patil versus Bhujbal. Then there was Lakshman Hake. Now, there is Raj Thackeray ji. Then there is Prakash Ambedkar ji.
अभी इतने सारे लोग ऑलरेडी इसी इशू पे और सब लोग अपने अपने यू नो दौरा कर रहे हैं जी. प्रकाश अंबेडकर इज टेकिंग दौरा एंड प्रकाश अंबेडकर गिव्स अ वेरी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दैट पीपल शुड नॉट वोट फॉर कुनवी मराठास. सेज यू वोट फॉर ओबीसी मराठास बट यू डोंट नो ये डिविजन जो है ना दैट इज वेरी फ्राइटनिंग एंड वे एवरी लीडर इज गिविंग हिज ओन स्टेटमेंट. जनांगे मनोज जनांगे पाटिल सेज इफ आवर यू नो विशेज आर नॉट फुलफिल्ड we will field candidates everywhere. Now if he wants to field candidates 288 candidates across Maharashtra, where is he getting the money from? Yes exactly. I would love to know, because if it is Sharad Pawar who's behind him, why would Sharad Pawar want Jarange Patil to field 288 Marathas so that his own Marathas from the NCP can be defeated by them? It doesn't make sense. So maybe that is an empty threat right now to Mr. Eknath Shinde. That, hey, listen, either you listen to me or else. But what can Mr. Eknath Shinde do right now? Let's be very clear. At the moment, you have a situation where the best that he could do was, you know, have a special session of the assembly. A resolution has been passed. Now the entire thing is with the center. And how they present their case further or press their case further with the Supreme Court. In the Supreme Court, somehow or the other, the government of Maharashtra has still not been able to get a hearing. After the last hearing, which was 2.5 years ago, they've still not been able to get a hearing. From 3 years, Uddhav Thackeray, the Samna has been come out openly because they say, we don't have anything more to lose. What can you do further to us? We are not getting justice. That's what the Samna said, and Samna is Uddhav Thackeray's mouthpiece. If Samna says it, it's Uddhav Thackeray speaking. That's right. Now, when he says that 3 years, sirf tarikh pe tarikh, tarikh pe tarikh, tarikh pe tarikh, are we going to get justice only when the grandson of Mr. Chandrachud comes to the Supreme Court? That's right. Now that's what he said. Now that speaks so much that they know that as we talk, the most important axiom where law is concerned, justice delayed is justice denied. Now justice is totally denied because within 1 month, it'll be infructuous. Infructuous. Yeah. Even if you have a decision in favor of Uddhav Thackerayji, what is he going to do for 10 days or 15 days or 10 days? But they said very clearly, we can't restore him as Chief Minister. Let's be very clear. But the only thing is, what he's fighting for is to be able to get his symbol back and get the name back. That's what he's fighting for at the moment. But the only thing is, as far as Mr. Uddhav Thackeray is concerned, Uddhav Thackerayji ne badi mehnat karke, unke logon ne badi mehnat karke, jo mashal चुनाव चिन्ह जो है उसको पब्लिसाइज किया है. अब वापस तीर कमान पे जाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा मुझे. आई थिंक शरद पवार जी वाज वेरी क्लियर ऑन दैट. ही सेज अभी आप नया सिंबल ले लो और आगे बढ़ो. फॉरगेट इट. एंड इफ यू सी जो हम कर रहे कि सक्सेस रेट ऑफ एनसीपी शरद पवार, ही टुक द तुतारी लॉन्च वेरी सीरियसली और जिस प्रकार से उन्होंने लॉन्च किया, ही वेंट अप टू द फोर्ट. शरद पवार हिमसेल्फ वेंट अप टू द ऑन द फोर्ट एंड फ्रॉम देयर दे लॉन्च द तुतारी. एंड तुतारी का प्रोपेगेंडा और पब्लिसिटी इस ढंग से किया उन्होंने कि एवरीबडी बिलीव्ड एक्सेप्ट इन वन सीट वेदर द कंफ्यूजन. यस, एवरीबडी वोटेड फॉर द तुतारी. दैट्स राइट. दो देयर वाज कंफ्यूजन ट्राइंग टू बी क्रिएटेड. नाउ वी ऑल नो व्हेन अ कंफ्यूजन इज ट्राइंग टू बी क्रिएटेड, तुतारी विद अ पर्सन एम्प्टी तुतारी, तो ये सब मिस्चिफ हुआ. बट देन ही इज he says with proper if there was no interference with this political interference he would have won 9 out of 10. So one seat he gives up because of the problems that is created. One, ek hi vyakti ke do naam, similar names person was given, aur usko bhi doctor. So the mischief was played. The ruling party did play. लेकिन वही चीज उद्धव ठाकरे जी के साथ भी हुई है. मशाल सिंबल जो है अलग अलग तरीके की मशाल बहुत लोगों को दी गई है जो निर्दलीय खड़े हुए हैं अलग अलग जगह पर. अब ये कहना जैसे कल हमारे साथ व्यास साहब थे एकनाथ शिंदे साहब के, उनका कहना है कि भाई ये जो पारंपरिक वोट जो है वो हमारे साथ है, उद्धव ठाकरे के पास तो नया वोट आया एंड सो ऑन एंड सो फॉर्थ. आई डोंट थिंक दैट वर्क्स. इट वर्क्स बोथ वेज. उद्धव ठाकरे वुड बी मोर देन हैप्पी टू गेट न्यू वोट्स. ऐसी क्या बात है, मतलब उसमें क्या है ना. अब प्रकाश अंबेडकर जी जिस प्रकार से एक तो उन्होंने दौरा अपना चालू कर दिया है वहाँ पर, इज यात्रा इज ऑन अक्रॉस महाराष्ट्र एंड ही इज बीन टेकिंग पॉट शॉट्स एट मनोज जरांगे पाटिल, ही इज बीन टेकिंग पॉट शॉट्स एट उद्धव सेना. Now he told the entire gathering that the original Sena seems to be Eknath Shinde. Eknath Shinde ji, sir, original Sena hai. I because of the success rate, Pradeep ji, in the elections. Pradeep ji, I have a different take on this subject.
whenever Prakash Ambedkar has, you know, supported anyone, that person has lost. That usually happens. For instance, this time, he refused absolutely to go along with the MVA. He laid one condition after the other, one condition after the other, and everybody knew, or everybody thought that they knew, that he was actually acting for the NDA. And what happened? The BJP from 23 seats came down to 9. So all I'm saying is, please take Balasaheb Ambedkar. No, no, whatever. I'm just telling these things are happening. The people will decide who is going to, because we've got so many players now. Raj Thackeray ji is going to fight all elections alone. His real rock and roll. Pradeep ji, Maharashtra is going to be real rock and roll. Yes. I'm really telling you. Jarange Patil, if he enters the political arena, you got one more player out there. अगर वो 20-25 या 50 सीट इज गारंटीड इज सब सीट लड़ेंगे हम तो जरांगे पाटिल जी राज ठाकरे जी यू नो लुक एट द अमाउंट ऑफ कंटेस्टेंट्स आउट इन द एरिना पॉलिटिकल एरिना दैट्स राइट द मोर द मेरियर द मोर द मेरियर इट विल बी वेरी वेरी नाइस वेरी गुड फॉर मिस्टर देवेंद्र फडणवीस वेरी वेरी गुड फॉर इग्नाच शिंदे द मोर कैंडिडेट्स दैट देयर आर मोर वोट्स विल बी डिवाइडेड दैट्स इट